सब्सक्राइब करें हमारे ES टेक गुरु चैनल को और बेल बटन दबाएं लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आज मैं आपको रिव्यू करके दिखाऊंगा, अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा हुआई के Honor 9 लाइट का। जी हाँ, मैंने ये फ़्लिपकार्ट से ख़रीदा है 32 GB और 3 GB रैम के साथ। फ़्लिपकार्ट से मैंने 11,000 में इसे परचेज किया है, 10,999। तो सबसे पहले इसकी जो सबसे बड़ी अभी मार्केट में ब्रांड वैल्यू ये बन के आई है डुअल कैमरा, जो लगभग DSLR की तरह आपको लुक देती है। तो इसका मैं रिव्यू करके दिखा रहा हूँ। ये मैंने एक फ़ोटो लिया है, इसको मैंने फ्रेम करके दिखाता हूँ। लुक अच्छा है, पीछे का जो ये एरिया है वो ब्लर कर देती है, जिससे एक DSLR इफ़ेक्ट आता है। और लुक की बात की जाए तो लुक में कहीं से भी हुआई ने अपने इस Honor 9 लाइट के साथ कहीं से भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया। एक बेहतरीन लुक, और सबसे बड़ी इसकी जो आकर्षण का केंद्र है वो इसका है कलर। इसमें 2 वेरिएंट है, ब्लैक और ब्लू। ये मैं ब्लू कलर दिखा रहा हूँ आपको। और पीछे में जो है वो काफ़ी चमकीला बनाया गया है। पीछे फिंगरप्रिंट है, डुअल कैमरा है, फ्लैश है। फ्रंट में भी डुअल कैमरा है, लेकिन कंपनी ने इसमें फ्लैश नहीं दिया है। और काफ़ी चमकीला बनाया गया है पीछे का भाग। लुक तो बेहतरीन है। डुअल कैमरा कहीं ना कहीं इसे DSLR का लुक देने की कोशिश की गई है कंपनी की तरफ से। लेकिन कैमरा की बात की जाए तो थोड़ा MI A1 से इसका टक्कर सीधा होता हुआ दिख रहा है। हालांकि MI A1 का इससे प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है। तो मैं आपको अब फ्रंट लुक दिखा देता हूँ। फ्रंट लुक भी काफ़ी बेहतरीन बनाया गया है। फ़ोटो तो काफ़ी अच्छी आती है, फ्रंट और रियर कैमरा दोनों ही से। लेकिन सबसे ख़ास बात जो इस फ़ोन में दिया गया है वो DSLR इफ़ेक्ट, जो कहीं ना कहीं आकर्षण का केंद्र है। वहीं अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात की जाए तो ये ओरियो पे काम करता है 8.0। हालांकि अभी इसका अपडेट आएगा बहुत जल्द 8.1 भी। तो ये काफ़ी लेटेस्ट वर्जन इसमें यूज़ किया गया है। 3 GB रैम है, 32 GB स्टोरेज में आप 22.72 GB आपको क्षमता मिलती है। रिजोल्यूशन की बात की जाए तो काफ़ी अच्छी 2160x1080। देखिए ये ओरियो का, इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड ओरियो यूज़ किया गया है। और एक जो सबसे बड़ी डिमेरिट इस फ़ोन में है वो है कि इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है। ये हमारा आपको रिव्यू अनबॉक्सिंग, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को हो सके तो लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं जो भी कमी रह गई है इस वीडियो को बनाने में। तो आशा करता हूं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे। तो धन्यवाद। कैसा लगा आपको हमारा ये रिव्यू, प्लीज़ कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।